और मिस्टी का फेवरेट केला हमेशा आती है एला। देख सकते हैं दोस्तों, ये पूरा एकदम भर गया है। तो देख सकते हैं आप लोग, इतना पूरा बन गया है दोस्तों अच्छे तरीके से, एकदम प्योर हरा कलर में। दोस्तों गिरगिट खतरा देख कर के रंग बदलता है और इंसान मौका देखकर कड़वा है मगर सत्य है। जय भोलेनाथ दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ एवं सुखी होंगे। तो लेकर के आ गए हैं हम आपको अपने नए ब्लॉग में। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं अभी के टाइम पे मम्मी जो है बर्तन मांज रही है। देख सकते हैं सारा बर्तन दोस्तों मांज भी लिए। और दोस्तों देख सकते हैं आप लोग, ये हैंड वॉश जो है हम लोग का खत्म हो गया है। हैंड वॉश तो लाना पड़ेगा ना वहाँ, क्या है? ये पता नहीं था। अच्छा ठीक है, कर दो अभी, आइए हैंड वॉश बना दो, क्योंकि और कुछ दिन बाद फिर खत्म हो जाएगा ना। दोस्तों फाड़ ली है मम्मी। अब ये हैंड वॉश उस डिब्बे में जाएगा, पाउडर वाला है दोस्तों, तो तुरंत बन जाएगा। क्या माँ? ठंडा भी बहुत ज्यादा लगने लगा है। उतार के देते हैं। हैंड वॉश दोस्तों दे दिए हैं और आराम से तो इसको दोस्तों खोल ली और फिर इसके बाद इसके अंदर जो है सारा पाउडर डाल दी। देख सकते हैं आप लोग, सारा पाउडर डाल दी है। पूरा डाल दो ना, डाल दो। देख सकते हैं दोस्तों, देखने में तो अभी थोड़ा सा लग रहा है, लेकिन हो जाने के बाद देखिएगा कैसा बन जाता है। तो अब ऊपर से मम्मी पानी मिला रही है। देख सकते हैं दोस्तों, ये पूरा एकदम भर गया है, लेकिन कुछ ज़्यादा नहीं डाल दी। इनको देखने से तो लग रहा है, क्योंकि पाउडर साफ साफ ऊपर पे दिख रहा है। मिलेगा ना? अच्छा तो अब इसको मिक्स एंड मिक्स करते जाएगी दोस्तों। और थोड़ा सा दिखा तो देख सकते हैं आप लोग, इतना पूरा बन गया है दोस्तों अच्छे तरीके से, एकदम प्योर हरा कलर में। फिर से खराब हो गया माँ। अब फिर मेहनत करेगी, फिर चलेगा, फिर कुछ देर बाद बंद होगा। पूरा दिक्कत आ गया है। मेरा कपड़ा सब का है माँ, हुडी कौन? जैकेट पहने या हुडी? जैकेट पहन लो। हाँ हुडी धोए है ना? हाँ कल पहन लो ना नहा। ठीक है। ठीक। अभी जैकेट पहन लो। ठीक है। जूता भी नहीं सूखा, देखो तुम्हारा यहाँ है। वैसे भी जूता पहन भी क्या करते हैं? ठंडा था, धो दिए, पहनना ठीक रहेगा। ठंडा पानी नहीं सूखा है। मोजा मोजा धोया हुआ है, 2 मोजा है, ठंडा का भी है और स्कूल वाला है। स्कूल वाला नहीं धोई, कल धो करके रख देना, क्योंकि अब छुट्टी तो हो ही गया। कुछ दिन के लिए यहीं पर होगा क्या मेरा मोजा? यहाँ पर तो नहीं है माँ। और सब दोस्तों, ये काला वाला भैया का और ये भी भैया का, ये दादाजी का जूता, और फिर एकदम कोने में इधर अकेला मेरा जूता देख सकते हैं। तो इधर मेरा और इधर 2 भैया का है और एक दादाजी का। समझ सकते हो दोस्तों, भैया हमेशा हर चीज हमेशा 2 ही लेते हैं, 2 जूता, 2 पैंट, 2 ये 2 वो। तो आप लोग देख सकते हैं, ये तेल मम्मी डाल ली है। अभी सांस देने का टाइम आ गया है, तो ये सब मम्मी कर रही है।
तो अभी तो मम्मी को सांझ देने में थोड़ा टाइम लगेगा। क्या माँ, अगरबत्ती जला भी ली? वाह, अगरबत्ती का सुगंध भी एकदम मस्त आ रहा है। और इधर भी दोस्तों जला ली है और उधर भी रख दी है। कैसे ऐसे करके तुम बनाती है माँ? हम दूसरा तरीका से बनाते थे, हमको अभी तक याद है, अगर सच में बनाने नहीं आता था। और दोस्तों अभी हम जो है ये टोपी और ये जैकेट दोनों चीज़ पहन के तैयार हो गए। हल्का अभी ठंडा कम लग रहा है तो अभी ठीक लग रहा है दोस्तों। और सांझ भी मम्मी दे रही है, देख सकते हैं। तो सांझ देने के बाद ही चाय बनाएगी माँ। तो दोस्तों सांझ देगी, उसके बाद मम्मी जो है चाय बनाएगी सबके लिए। क्या बनाएगी ना? हाँ, मम्मी बोलती है हाँ तब अच्छा लगता है। आज हम बनाएंगे तुम बनाएगी? मेरा मन है बनाने का। अभी नहीं, मेरा बिल्कुल मन नहीं है, बिल्कुल नहीं है। नहीं मन है मेरा, मैं तो मैं ही बना। तो बना देना। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो है मम्मी गई थी यहीं पास वाले मार्केट पे, तो वहाँ पर जो है ये दोस्तों मिर्च लाई है, देख सकते एकदम सुंदर मिर्च है, एकदम हरा हरा। और ये बंदा गोभी, ये और मेरा फेवरेट मटर, और ये धनिया का पत्ता जिसका हमको चटनी बहुत अच्छा लगता। आज मंगल है इसीलिए मैं अपने लिए कुछ बनाऊंगी नहीं। चूरा लाई हूँ। चूरा लाई है? चूरा दूध केला खा। चूरा केला भी लाई है कहाँ केला? केला दिखाओ तो। बच्चा बदमाश। और दोस्तों देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे ये ऑरेंज भी है और मिस्टी का फेवरेट केला हमेशा आती है। एला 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 दे दो, एला। अभी रुको ना, उसको ले करके आते हैं। नहीं ये सब में बेटा रात में नहीं खिलाना है ना सब में। अच्छा अच्छा अच्छा, तबीयत खराब हो जाएगा। ठीक है। अभी ये मटर छील रही है माँ? अभी बनाएंगे ना। क्या बनाएगी अभी? गोभी मटर। अच्छा, थोड़ा सा बना देते हैं सब्जी का। आदमी क्या होगा खाने वाला? 3 बस 3। थोड़ा सा खाइबे कर। दादा तो तक खाएंगे भी नहीं क्योंकि बहुत कुछ खा लिए ना दादा। अंशु का तो पता नहीं, वो बाहर का खाते ही रहता है हरदम। हम ही अकेला है वो खाएंगे। थोड़ा सा सब्जी बनेगा। थोड़ा सा ही बनाना। थोड़ा सा मटर हमको दो ना। छीलने तो दो। थोड़ा सा छीलने से पहले प्लीज माँ। कोई बात नहीं। बोल मत। मीठा है दोस्तों, खाने में एकदम सुंदर। अभी मटर महंगा है। कितना दिया? 100 रुपये। कितना ली? तुम कितना ली? आधा केजी। 50 रुपया का यही ली। क्या करेगा, तो खाएगा नहीं तो। दोस्तों हम लोग खाना पीना खा चुके हैं और अभी जो है मम्मी देख सकते हैं आप लोग बर्तन मांज रही है रात के टाइम पे। और रात का मम्मी का यही रूटीन है दोस्तों। और आप तो देखे ही थे कि आज मंगल था तो मम्मी जो है मतलब अपने लिए चूड़ा उड़ा की थी। देख सकते हैं आप लोग चूड़ा, देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों। लाइट भी रखा हुआ है और कुछ भी नहीं है दोस्तों यहाँ पे, पता नहीं कहाँ रखती है। चूड़ा रख दी क्या माँ? अच्छा, तो बर्तन कितना देर में मंज लेगी माँ? ज़्यादा टाइम लग जाएगा क्या? ज़्यादा आधा घंटा। अच्छा आधा घंटा, लेकिन फिर भी आधा घंटा लगेगा। धोना भी, ऊपर से इतना सारा बर्तन भी है दोस्तों। देख सकते हैं आप लोग ये सब। दोस्तों कैसे लगा आपको आज का ब्लॉग? अगर पसंद आया हो तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे हम अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए आप सभी को हमारी फैमिली की ओर से जय भोलेनाथ।